हेलो गाइज। तो मैं आप लोग को बताऊं कि मेरा एन टी पी सी सी बी टू लेवल 2 जो कि टाइपिंग टेस्ट के लिए जो रिज़ल्ट आया है उसमें मेरा हो गया है। टाइपिंग के लिए मुझे शॉर्ट लिस्ट कर दिया गया है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि मुझे शॉर्टलाइज्ड फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट। यस, मुझे टाइपिंग के लिए शॉर्टलाइज कर दिया गया है। मेरा बोर्ड था चंडीगढ़ और मुझे मार्क्स मिले थे वहाँ पे 77 नंबर। वहाँ का कट ऑफ की बात करें तो 79 गया है वहाँ का जनरल का, और 74 गया है वहाँ का ओबीसी का, और एससी का मुझे नहीं पता है, एससी एसटी का इससे कम ही होगा। तो मेरा ओबीसी में है। तो गाइज आप लोग बताइए कि क्या वो हो, अगर टाइपिंग क्वालिफाई कर जाए तो मेरिट में चांस बन सकती है या नहीं, क्योंकि अभी जो लेवल 2 का दिया गया है उसमें 8 टाइम्स यानी जितने पोस्ट हैं उसके 8 टाइम्स वैकेंसी को मतलब रिजल्ट को दिया गया है। तो देखिए मैं फ़िलहाल टाइपिंग की तैयारी तो कर रहा हूँ, लेकिन देखिए कि क्या होता है, क्या चांस बनता है। आप लोग बताइएगा कि क्या चांस बनता है या नहीं बनता है। थैंक यू।